आसिया हुआ सवेरा क्या बोली? बच्चे ने तब क्या खोली? आंखें। और अच्छे बच्चे क्या करते हैं? मंजन करते हैं। और मंजन करके क्या करते हैं? कुल्ला कैसे करते हैं? कुल्ला करते हैं। कुल्ला करके क्या करते हैं? मुंह को धोते हैं। और मुंह को धोकर क्या करते हैं? रोज नहाते हैं। और रोज नहाकर क्या खाते हैं? खाना। और खाना खाकर कहाँ जाते हैं? स्कूल। कहाँ जाते हैं? ओह। और बाबू तुमको क्या कहा है श्यामा? कहा है। और दूध मिली को दोगी? मिली को दूध दोगी पीने के लिए? काटू बोल रहा है। अच्छा। श्यामा क्या पी है? दूध पी है श्यामा? दूध पी है? बोलो दूध पियो। झूठ मत बोलना, झूठ मत बोलना, सही बोलना एकदम। नो नो मत बोलना। झूठ बोल रही हो। नो नो नहीं, सही बताओ। दूध पियो। झूठ झूठ झूठ। यस बोलो यस। झूठी कहेंगी। झूठी झूठी। टाटा जा।